रोनाल्डो अपने बेटे से बहुत ज्यादा क्लोज है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि रोनाल्डो अपने शूज बांध लेते हैं और अपने बेटे का भी शूज बांधने में मदद करते हैं। बेटा मना करता है लेकिन फिर भी शूज बांध देते हैं। लेकिन आपको पता है अभी रोनाल्डो क्या करने वाले हैं? रोनाल्डो अपने बेटे को ट्रेनिंग देने वाले हैं। और देखो शूज बांध के रोनाल्डो अपने बेटे के साथ निकल पड़े और अभी देखो क्या होगा। सबसे पहले ग्राउंड पे जाके लेके एक्सरसाइज हो गया। रोनाल्डो ये हमेशा करते हैं ग्राउंड पे जाकर। और देखिए रोनाल्डो की जैसे ही एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाती है तो रोनाल्डो पीछे मुड़ने लगता है। लेकिन उससे पहले ही जीआर जाके फुटबॉल को किक कर देता है एंड सू कर देता है। लेकिन सेलिब्रेशन बदल चुका है, मैंने पिछले वाली वीडियो में बताया था।